फ्रेंड्स फाइनली आज हम लोग आया है द रिवर ऑफ स्विच गेट वेयर देयर इज द ब्लॉक वाटर then actually today I don't have any content to upload, so today I will be uploading this video now where to Swiss Gate Road, and today we will catching the fish, and fish we will catch today. By the way, welcome back to my channel Mr. Blogger. तो आप लोग को स्वागत करता हूँ मेरे चैनल में। तो आज आप लोग को दिखाएगा हम लोग फिश कैचिंग कैसे करती है और कैसे मिलती है। तो क्या कहो आप लोग को गाइस, तो बने रहे मेरा वीडियो में, और अच्छा लगा तो कमेंट करके बताओ, और लाइक तो बनता है ना गाइस, लाइक तो ज़रूर बनता है। तो बिहाइंड में आ रहा है ब्रदर इन लॉ एंड बिग ब्रदर, एंड now we are going and let's see guys. So friends, देखो मेरा bro inside the water, and Zal was tugging inside the water. Okay, then he now entering inside the water and just to pull up the Zal, and the brother-in-law he will pull up, and let's see fish stacking or not. No fish. Oh, bad luck. First starting we don't get. Let's try next place. Let's see guys. Yeah. Baru postcard tuh lagi. Hey, Renadi. River. Thích tôi ngồi gạch, no. Thì cũng đi đâu. Lý à, ra lại rằng suy ngân thì anh này. Không có một đấy nào. Ra ngoài cái tông là chỉ mặc lo có cái click aja bok lại. Tôi cũng có. Jure mà có gặp lang. Bukan vậy đó. Break cái fitting cái mà có lại. Dar perlu go. Kami nang pa. नहीं मिला। ओहो, देखो दोस्त लोग। ये पानी है ना, ये डैम का है, ये पास होता है ना पानी, ये पानी जाएगा पेरीफिल की तरफ। ये पानी से फार्मर लोग कल्टीवेशन करती है। तो मैं वो टाइम में आप लोग को बोला था ना, वो स्विच गेट की मतलब है डैम। तो अभी हम लोग जा रहा है डैम की तरफ, तो मछली पकड़ने के लिए नीचे में, डैम का नीचे में हम लोग अभी मछली पकड़ने के लिए जा रहा है। तो लेट्स वॉच गाइस। पेगा या फाइनली दिस इज स्विच गेट। ठुको तो देखो क्या लेके आया, देखो। Yeah, old man. Thanks, kamu.
ताकि सत्रा ताकि सत्रा पोठी मासा ही ताकि का दे दिसरंग माने लासी Bisa rasa. Mantap. Mangi kah? mang Isi tak ada juga. देख तिमीरा त तिमीरे let me take back guys Apa yang mana sih suka lagi? Mau apa? वाह नवा सिविल है तो फ्रेंड्स फाइनली हम लोग पहुंच गया है गाड़ी वाला सीट पे देखो तो मैं तो आराम से बैठा हूँ तो बड़े गाइस kitchen fish and meat and just sitting here in the sleep and that's what and let's enjoy my video and so friends आज से डेट 28 तो आज हम लोग आया है मछली पकड़ने के लिए at switch gate in inside the village now catching fishอะไรไปให้มาทุ่งท่าตะเวยเราพายไปมาทุ่งท่า Mangka. देखो अभी आप लोग को दिखाएगा गाइस अभी आप लोग को दिखाएगा ये है पोठी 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 फिश Kopi dak. बोले पोठी बैग खांगराई तुम दे Sama kai. Yang ini kita display. Kita pakai begini. Oh, aja. खुलुम mang Ini boleh begini yang koktelnya. Atuk hai atuk. ग्रीन है ग्रीन कलर की बोले पोठी mang bằng này rồi Ba phiêu cùng lấp ra tuk cái là đi tuk. इतना नहीं मिला है तो अभी मैं आप लोगों को दिखाएगा बड़ा भाई कैसा जाल को फेंकती है पानी में देखो ठीक है आप लोग भी सीख जाएगा मैं तो नहीं आता है मछली पकड़ने के लिए मुझे ये एक्सपीरियंस नहीं है सीखना पड़ेगा देखो बड़ो भाई अभी कैसा फेंकती है इधर में पानी इतना डीप नहीं है पानी ज़्यादा नहीं है इधर में तो देखो कैसा फेंकती है जाल को नाउ यू विल ट्राई या देख लिया गाइस हेलो फ्रेंड्स देखो नज़ारा बहुत अच्छा है आप लोग आना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके बताओ गाइस ठीक है तो इधर में आके आप लोग भी मछली पकड़ सकते हैं पूरा फ्रेश पूरा ऑर्गेनिक फिश मिलेगा ऑर्गेनिक पूरा नेचुरल फिश है ना पूरा प्योर का है बहुत अच्छा है खाने का बहुत स्वादिष्ट है और आप लोग भी आना चाहते हैं तो प्लीज़ विजिट करो और कमेंट में डाल दो ठीक है गाइस तो बड़ा भाई देखो कैचिंग फिश दैट कॉर्नर डिड यू सी दैट कॉर्नर कैचिंग फिश हम लोग तो ऐसा ही बैठा है ऐसा ही मैं क्या करे और ऐसा ही वीडियो बना रहे हैं तो अच्छा लगे तो पूरा कमेंट करके बताओ गाइस ठीक है देन नाउ सी प्लीज आई कैम दिस इज डैम यू सी डैम कैसा है हमारा विलेज में ये मैंने अभी हम लोग को दिखाया है चेन उसको पुल अप करेगा तो नीचे का वाटर जो ब्लॉक हुआ ना वाटर वो पास हो जाएगा थ्रू दिस साइड एंड मैंने देखने के लिए यह पानी कितना है ऊपर में तो आप लोग देखा होगा देखो नीचे में ब्रो लोग उन लोग मछली पकड़ रहा है तो इधर में फुल ऑफ जंगल है देखो कैसा है वाटर ऑलमोस्ट फुल सी वाटर हाउ Pikiran semua mulai.
Wah, telpua. तो मेरी फेवरेट गलवा ही थी क्या गलवा बोले गलवा now this is going guys we are for catching fish again and this is the river and where will we going now for trekking for catching fish oh nice right guys nice नज़ारा right अच्छा है ना ओ मेरा जूता तो स्लीपर ही होगा ना ये चप्पल टेंग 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 I feel bored man guys. Just I'm staying here and good man. Yeah. Slay bunny. तो फ्रेंड्स हम लोग आज के लिए इधर में ख़त्म करते हैं हमारा ब्लॉग तो अभी हम लोग जा रहा है घर अभी टाइम पास है 4:30 इवनिंग का 4:30 बज गया तो इतना आज नहीं मिला तो आप लोग को भी नहीं दिखाया क्योंकि इतना ज़्यादा मछली नहीं मिला आज तो कल आफ्टरनून में फिर हम लोग आएगा तो वो टाइम में हम लोग आप लोग को दिखाएगा तो मिलती है next video and see you next vlog.